साहिल को बोलता हूँ कल आपके पास जाए, ठीक है? 11:30 12 बजे। डन डन। अच्छा मुझे बस ये वेरीफाई और कंपटीशन मैंने कहा ठीक है, तब तक मैं यहाँ की चीज़ें संभालती हूँ। को प्लीज़ भेज दो मुझे ताकि, क्योंकि मेरे को ही बात करनी है ना जाकर, इसको तो पता नहीं है।